भाई साहब घास को पानी लगाया हुआ है। कल आपने देखा कि हमने बन्ने वगैरह बनाए थे, आज जो है पानी लगाया हुआ है। और भाई क्या मज़ेदार ठंडा पानी है, कसम से मैंने अभी पाँव डुबाया हुआ है। ये देखो भाई, ये है माहौल सुबह सुबह का। किधर? हाँ पापा मैं घर जा रही हूँ। पापा मुझे